नमस्कार दोस्तों, दखल के सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। और आज कुछ कविता की बात करते हैं। एक दो कविताएं आप सबके लिए हाजिर हैं। शुरुआत प्रेम कविता से करता हूं, फिर प्रकृति की कुछ बात करेंगे। तो पहली कविता है तुम्हारा पता। देश देशांतरों को पार करके पहुंचा मैं, मीलों पसरे मैदानों में, पीले सोने जैसी सरसों से पूछा तुम्हारा पता। देश देशांतरों को पार करके पहुंचा मैं, मीलों पसरे मैदानों में, पीले सोने जैसी धरती से पूछा तुम्हारा पता। ऊंचे पहाड़ों पर आसमान से बातें करते देवदार के पास ठहरा, ऊंचे पहाड़ों पर आसमान से बातें करते देवदार के पास ठहरा, झुककर उसने कान में बताया रास्ता। महासागरों के किनारों पर ठहरा रहा सदियों, महासागरों के किनारों पर ठहरा रहा सदियों, तब लहरों ने आगे बढ़कर मेरा हाथ थामा। न जाने कितने प्रकाश वर्ष लंबा सफ़र तय करते करते, न जाने कितने प्रकाश वर्ष लंबा सफ़र तय करते करते, निविड़ अंधकार के बीच जुगनुओं ने दिखाई राह। घनघोर सन्नाटे को चीर कर झिंगुर बढ़ाते रहे मेरा हौसला। अबूझ जंगलों को पार करते समय परिंदों ने सुनाई परी कथाएं, अबूझ जंगलों को पार करते समय परिंदों ने सुनाई परी कथाएं, सर्द रातों में पुच्छल तारों ने की रोशनी कि भटक न जाऊं, सर्द रातों में पुच्छल तारों ने की रोशनी कि भटक न जाऊं, दिन की तेज रोशनी में सूरज ने अपने घोड़े दे दिए, दिन की तेज रोशनी में सूरज ने अपने घोड़े दे दिए कि जल्द से जल्द पा सकूं तुम्हारा पता। दिन की तेज रोशनी में सूरज ने अपने घोड़े दे दिए कि जल्द से जल्द पा सकूं तुम्हारा पता। तब मिली तुम घर की दहरी पर खड़ी पैर के अंगूठे, तब मिली तुम घर की दहरी पर खड़ी पैर के अंगूठे से धरती को कुरेदते हुए मेरे लिए अनंत काल से प्रतीक्षारत। चलिए एक और प्रेम कविता और उसके बाद एक प्रकृति की कविता और सुनाऊंगा। चुटकी भर नमक। तुम्हारे पास रख दिए हैं धूप के कुछ टुकड़े, सर्द दिनों में काम आएंगे। तुम्हारे पास रख दिए हैं धूप के कुछ टुकड़े, सर्द दिनों में काम आएंगे। धूप से मांग लिया है थोड़ा सा हरापन, जब थक जाओ तो हरा भरा रहेगा मन। धूप से मांग लिया है थोड़ा सा हरापन, जब थक जाओ तो हरा भरा रहेगा मन। सफ़र में धूप भी होगी इसलिए गुलमोहर से बालिश्त भर छांव चुरा लाया। हर श्रृंगार की थोड़ी सी खुशबू साथ रख दी है, महकते रहना हमेशा। हर श्रृंगार की थोड़ी सी खुशबू साथ रख दी है, महकते रहना हमेशा। बारहमासी के फूलों से हथेली भर गुलाबी रंग ले आया, बारहमासी के फूलों से हथेली भर रंग ले आया। गुलाबी ही रहें तुम्हारे गाल, बहुत थोड़ा सा यह सब और खूब सारा प्रेम, बहुत थोड़ा सा यह सब और खूब सारा प्रेम रहेगा हमेशा तुम्हारे साथ। मैंने रख लिया है तुम्हारे होठों का चुटकी भर नमक, मैंने रख लिया है तुम्हारे होठों का चुटकी भर नमक, मेरे लिए बस इतना ही काफ़ी है। एक कविता और, प्रकृति की कविता, और बस उसके बाद विराम। सुनो पृथ्वी। पृथ्वी किसके सिराने सर रखकर सोती हो तुम, पृथ्वी किसके सिराने सर रखकर सोती हो तुम, कौन थपकियां देकर सुलाता है तुम्हें, क्या देखती हो अपने सपनों में। क्षितिज के आखिरी छोर पर सबकी आंख बचाकर जब आसमान ने पहली बार तुम्हारी उंगलियों के पोरों को छुआ था, तब लजा तो गई होगी तुम। आधी रात बाद बादलों की ओट में आइस पाइस खेलते तारों की धमा चौकड़ी से खलल तो पड़ता होगा तुम्हारी नींद में। आधी रात बाद बादलों की ओट में आइस पाइस खेलते
तारों की धमा चौकड़ी से खलल तो पड़ता होगा तुम्हारी नींद में। कहते हैं शेषनाग के फन पर टिकी हो तुम तो क्या कभी सुस्ताते नहीं शेषनाग। दिन भर तुम्हारी गोद में सितोलिया खेलती नदियों को क्या लोरियां सुनाकर सुलाती हो तुम। दिन भर तुम्हारी गोद में सितोलिया खेलती नदियों को क्या लोरियां सुलाकर सुनाती हो तुम। और ये जो ऊंचे पहाड़ आसमान के कानों में चुगलियां तो नहीं करते तुम्हारी। तुम्हें तो पता होगा ये शांत समुद्र इतने बेचैन होकर क्यों मचल उठते हैं। मूसलाधार बारिशों में भीगता तो होगा तुम्हारा भी मन। आकाश गंगाओं में पुरखों को ढूंढती तो होंगी तुम्हारी आंखें। कभी सोचा है कहाँ गड़ी है तुम्हारी गर्भनाल, कहाँ है तुम्हारे सहोदर। कभी बैठना घड़ी दो घड़ी फुर्सत में मेरे साथ, सुनना है मुझे तुम्हारे और आसमान के प्रेम के किस्से। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद। संगीत की स्वर लहरियों से सांस्कृतिक ताने बाने तक, चंबल के भीड़ों से नक्सलवादियों के गढ़ तक, झोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पगडंडियों से सड़कों तक, गांव से शहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राजनीति से कूटनीति तक, दखल न्यूज आपके हक। आप देख रहे हैं दखल न्यूज।